ब्लू स्टार डीसी मोटर टूल से फैन मोटर कैसे चेक करें, रियल टाइम टेक्नीशियन टेस्ट। आज हम यूज़ कर रहे हैं ब्लू स्टार का ओरिजिनल डीसी मोटर टूल, जिसके ज़रिए हम फैन मोटर को बिना पीसीबी के डायरेक्ट टेस्ट कर सकते हैं। यह टूल स्पेशली बनाया गया है टेक्नीशियंस के लिए, फर्स्ट और सेफ टेस्टिंग के लिए। ध्यान रहे, इस टूल में हाई वोल्टेज कैपेसिटर्स यूज़ होते हैं, इसलिए टेस्टिंग से पहले इंश्योर करें कि इक्विपमेंट शटडाउन हो चुका हो। इस टूल का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है, पीसीबी ख़राब होने के बाद भी मोटर सही है या नहीं तुरंत पता चल जाता है, टाइम भी बचता है और गलत डिसीजन से भी बचते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, बताएं क्या नेक्स्ट सीखना चाहेंगे, और हाँ, स्प्लिट टेक प्रो को सब्सक्राइब करना ना भूलें।